अस्सलाम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल कुकिंग विद खान गर्ल्स। तो आज मैं आपके लिए बहुत ही सिंपल और आसानी से बनाकर रेडी होने वाले चिकन कोफ्ते की रेसिपी लाई हूँ। ये बहुत आसान तरीके से बना सकते हैं आप। रोज़ रोज़ हम एक ही तरीके से चिकन बना के थक जाते हैं, तो ये हमने कुछ नया ट्राई करा। चले तो मैं आपको इसकी रेसिपी दिखाती हूँ। आधा किलो चिकन को मैंने मिक्सी में हड्डी वगैरह उसकी अलग करके अपने ही घर में ऐसे मिक्सी में कूट कर रख लिया। ये हमने ग्रेवी के लिए एक प्याज और 4 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट रेडी कर लिया है। एक प्याज को और 4 से 5 हरी मिर्च को बारीक दरदरा सा कर लेना है। अब कोफ्तों के लिए तैयारी करते हैं। तो कोफ्तों के लिए आप सबसे पहले कोफ्तों में 1 चम्मच गरम मसाला डालें। इस तरह नमक को स्वाद अनुसार अपने हिसाब से रखना, जितना आपका गोश्त होगा उस हिसाब से। नेक्स्ट हम इसमें 1 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर लेंगे। बारीक की हुई कुटी हुई कुटी हुई प्याज और हरी मिर्च को ऐड करेंगे। थोड़ा सा गरम मसाला ऐड करेंगे। पिसी हुई लाल मिर्च पाउडर आधा चम्मच ऐड करेंगे और हाथ से अच्छी तरीके से मसलेंगे, ताकि इसमें अच्छे से नमक और मिर्च और जो हमने मटेरियल डाला उसका टेस्ट ऐड हो सके। आप देख सकते हैं इस तरह से अच्छे से हाथ से मिला लेना है, क्योंकि ये मशीन में निकला हुआ नहीं है, इसे हमने मिक्सी में निकाला है। तो ये अच्छा खासा थोड़ा मोटा मोटा सा हुआ है। अच्छे सख्त कोफ्ते बनेंगे इसके, तो इस हिसाब से आपने इसे अच्छे से मसलना है। जिस तरह हम आटा गूंथते हैं इस तरह से आपने अपने हाथ से मसलते रहना है, ताकि अच्छे से गोश्त में नमक मिर्च अदरक लहसुन का पेस्ट जितना हमने मटेरियल डाला है सब कुछ ऐड हो सके। उसके बाद इसे 10 मिनट के लिए इस तरह ढक कर रख देंगे। 10 मिनट बाद आप इसके हाथ से गोल गोल कोफ्ते बना सकते हैं। इस तरह आप देख सकते हैं मैंने बनाकर रेडी कर लिए। अब हम चलेंगे ग्रेवी की तरफ। तो एक बारीक प्याज इस तरह काट लेंगे। 1.5 चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। उसमें आप 1.5 चम्मच धनिया पाउडर ले सकते हैं। नमक को स्वाद अनुसार रखेंगे। हल्दी बहुत चुटकी सी मामूली लेनी है। 1 चम्मच जीरा ऐड करना है आपने और नमक को स्वाद अनुसार रखना है। आधा चम्मच आपने गरम मसाला लेना है कुटा हुआ। ये सारा सामान हम ग्रेवी के लिए तैयार कर रख लेंगे एक तरफ। इस पेस्ट में 1 प्याज और 4 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट है, इसे हम इस तरह तैयार कर रख लेंगे। सबसे पहले हम तेल गरम करेंगे और उसमें अपने जो हमने कोफ्ते बनाए उन्हें एक एक कर डालेंगे, ताकि ये फ्राई हो जाए अच्छे से। फ्राई कोफ्तों का अलग ही जायका आता है, तो इसलिए हम कोफ्तों को सबसे पहले फ्राई कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं इस तरह हम एक एक कोफ्ते को डालेंगे तेल में और इन्हें हल्के हाथ से चलाएंगे, ताकि ये टूटे ना। थोड़ा भगोने को हाथ से हिला देंगे। तेल लगाएंगे तो ये अच्छे से तेल में पक जाएंगे। एक थोड़ा सा मेरे से टूट भी गया। आप देख सकते हैं इस तरह ये हल्के गोल्डन ब्राउन के हो गए हैं। अब हम इन्हें निकाल कर साइड में रख देंगे और इसी तेल में हम प्याज से बघार करेंगे और ग्रेवी बनाना शुरू करेंगे। तो एक प्याज को हम तेल में डालेंगे और इसे हल्का गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। आधा चम्मच जीरा ऐड करेंगे। 1 हरी इलायची डालेंगे। जो अदरक लहसुन और प्याज का पेस्ट पीस रखा था उसे ऐड करेंगे। मसाले जो मैंने आपको बेसिक दिखाए थे उन्हें ऐड करेंगे। और धीमे हाथ से इस तरह चला देंगे, ताकि मसाला और अदरक लहसुन बैठे ना तेल में। अब ये कटोरी को खंगाल कर पानी में डाल देंगे, हल्का सा ऐड कर देंगे मसाले में। आप देख सकते हैं कोफ्ते इस तरह गोल्डन कलर के हमने करके रख लेने हैं। फ्राई करने से कोफ्तों का थोड़ा जायका अच्छा हो जाता है। अब इसको ढककर मसाले को ढककर 10 से 15 मिनट पकाएंगे। 15 मिनट बाद मसाला कुछ इस तरह आपका भुन चुका होगा, तरी इसके ऊपर आ चुकी होगी। बहुत ही सिंपल और इजी क्रीमी फ्लेवर आता है इस मसाले का। आप देख सकते हैं मसाला बहुत अच्छे कलर का बहुत बढ़िया हो गया था। आप देख सकते हैं इसे। अब एक एक करके इसमें कोफ्ता ऐड करेंगे।
और इन्हें अच्छे से चलाएंगे और इतनी देर पकने देंगे कि मसाला कोफ्तों में ऐड हो जाए। जो हमारे ग्रेवी का, हमारे सालन का फ्लेवर है वो अच्छे से कोफ्तों में ऐड हो, कोफ्ते रूखे रूखे ना रह जाएं। इसके लिए आपको 10 से 15 मिनट इसे पकाना पड़ेगा अच्छे से मसाले के अंदर। आप देख सकते हैं मैंने एक एक करके सारे कोफ्ते मसाले में ऐड कर दिए हैं। अब मैं इसे 10 से 15 मिनट पकाऊंगी ताकि कोफ्तों के अंदर जो है ग्रेवी का टेस्ट जा सके, वो बिल्कुल अलग थलग से ना रहे। तो 15 मिनट के लिए आप इसे धीमे फ्लेम पे ऐसे ढककर रख दें और पकाने के लिए रख दें। फिर 10 से 15 मिनट बाद आप देख सकते हैं अच्छे से ये भुन चुके हैं मसाले के साथ, इनमें अच्छे से फ्लेवर आ चुका है, खाने के लिए बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। आप देख सकते हैं बहुत ही सादा और आसान तरीके से मैंने इसे बनाया है। कोई भी बाहर की चीज़ ऐड नहीं की, क्रीम दही वगैरह बिना किसी चीज़ के आप घर के सामान से इस तरह मसाला कोफ्ता बना सकते हैं चिकन का, बिना ज़्यादा सामान ऐड करे, बिना खर्चा करे। हम बहुत सिंपल और आसान तरीके से इस तरह चिकन कोफ्ते बना सकते हैं। एक बार इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। बहुत ही साधारण सी रेसिपी, इंशाल्लाह आपको ज़रूर पसंद आएगी। और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।